याकूब भाई, ये तो बहुत बड़ा रेफ्रिजरेटर लेकर आ गए, इसके बारे में बताएं याकूब भाई। हाँ भाई, ये 17 की भी फिट है, 12 साल कंप्रेसर वारंटी, 4 साल इसके पार्ट्स की 12 वारंटी है। साल कंप्रेसर और 4 साल पार्ट्स की। याकूब जी भाई जी। क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ये दिखाएं जरा। गिलास डोर है और ये इन्वर्टर नहीं है। इसके अंदर की शेल्फें, कुछ लोग जो है ना वो एक्रेलिक शेल्फें नहीं लेते कि उनको जो है ना कुछ खतरा होते हैं बच्चों की वजह से। ओके ओके, तो बच्चे ये मतलब जाली तोड़ वाली, देते हैं तो जी जाली ये वाली जाली भी है। वाली है, लेकिन इसकी ये है कि प्राइस के अंदर जो है ना बहुत मुनासिब है। ओके, मतलब जी क्वालिटी जी। बड़ी अच्छी है, मैं क्वालिटी खुद हाथ अच्छी से है। देख रहा हूँ, और जी जी। पावर कूल टेक्नोलॉजी के जी, अंदर है पावरकूल ये। टेक्नोलॉजी, और ये प्राइस में बहुत अच्छा है। इसमें भी जो लोग एक्सचेंज करना चाहें अपना पुराना, तो वो भी देना अच्छा, चाहें तो दे एक्सचेंज सकते भी हैं। करते हैं याकूब एक्सचेंज भाई, भी कर थैंक यू सकते हैं। थैंक जी यू। जी।